हेलो एंड वेलकम यू गाइस टू माय चैनल टेकपाल। और आज मैं आपके सामने अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ, रिव्यू करने वाला हूँ, ओवरव्यू देने वाला हूँ। और इस इंटेक्स HP904 FM 5-in-1 हेडफोन्स का सो चलिए देखते हैं कि ये कैसे होने वाले हैं, क्या होगी इसकी क्या है इसकी स्पेसिफिकेशंस, क्या क्या ये काम कर पाता है, क्या ये असल में 5-in-1 है और क्या ये वायरलेसली अच्छे से काम करता है, कैसी इसकी नॉइस कैंसिलेशन और सब कुछ हम इस वीडियो के अंदर जानेंगे। सो चलिए शुरू करते हैं, इस HP904 FM 5-in-1 हेडफोन्स का रिव्यू करते हैं। सो एक पहली बात मैं आपको एक चीज़ बता दूं, एक ऑफिशियल अनाउंसमेंट कि मैं अपना नाम मिस्टर टेकी से टेकपाल में चेंज कर लिया है। So you guys make sure that you are subscribing to TechPal, not Mr. Techie. So thank you guys for watching my video. Let me start. So guys चलिए फिर अब हम इस 5-in-1 Intex HP904 FM की अनबॉक्सिंग करेंगे और देखते हैं, और फिर मैं इसका आपको रिव्यू देता हूँ और देखते हैं कि क्या ये स्टैंडर्ड्स के हमारे स्टैंडर्ड्स के मुताबिक है कि नहीं ये, और क्या ये वैल्यू ऑफ मनी है कि नहीं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं कि इसके डब्बे में आपको क्या क्या लिखा मिलता है। साइड में कुछ खास नहीं है, पीछे भी वही एक लोगो यहाँ पर पीछे ही वही प्रिंट हुआ है। तो यहाँ पर आपका जो 5-in-1 जो आप इसकी कहता है कि 5-in-1 यूज़ आपको देता है, तो क्या क्या आप तो मैं आपको बताता हूँ कि क्या क्या आपको 5-in-1 में मिलता है। सबको वायरलेस हेडफोन्स यहाँ मिल जाते हैं, वायरलेस नेट सेट, मॉनिटरिंग, FM रेडियो और वायर्ड हेडफोन्स। सो आपको ये 5 चीज़ें आप अपने काम में ला सकते हैं इस हेडफोन्स के मदद से। तो देखते हैं कि अब पैक के अंदर आपको क्या मिलता है। तो बॉक्स के अंदर आपको सबसे पहली चीज़ मिलती है वो है ये है आपका इंटेक्स के हेडफोन्स। सो मैं आपको बताऊंगा कि ये कैसे क्या काम करते हैं ये। सो ये इसकी पूरी वर्किंग, ये कैसे काम करता है, इसके क्या क्या स्पेसिफिकेशंस हैं, वो सब मैं आपको अभी थोड़ी देर में बताता हूँ। तो ये पहली चीज़ है जो हमको मिलती है। दूसरी चीज़ जो आपको यहाँ पर मिलती है, वो है ये आपका एक टावर की तरह कह सकते हैं। ये एक टावर है, ये छोटा सा टावर है। तो ये एक, मैं इसको कहता हूँ एक पार्शली वायरलेस हेडफोन है। ये पार्शली वायरलेस हेडफोन कुछ इस तरीके से क्योंकि वो मैं आपको बताऊँगा कि कैसे ये काम करता है वैसे। लेकिन ये बता दूँ कि एक एंटीना और एक टावर टाइप का है। तो इसके सिग्नल्स की मदद से ही ये जब ये इसकी करीब 10 मीटर 5 मीटर कुछ रेंज है, उस रेंज के अंदर जब तक ये चालू रहता है तो आपका जो हेडफोन है वो वायरलेसली काम करेगा। वरना अगर आप उस रेंज के बाहर चले जाते हैं तो फिर ये वायरलेस काम नहीं करेगा। तो ये एक फुली वायरलेस, मैं इस हेडफोन्स को एक फुली वायरलेस नहीं कहता हूँ, बिकॉज आपको पहले इसको सेटअप करना पड़ेगा। कैसे सेटअप करते हैं मैं आपको वो थोड़ी देर बाद में बताता हूँ, लेकिन आपको सबसे पहले इसको सेटअप करना पड़ेगा। और ये है एक तरीके से यही है कि आपको अपने घर में ही आप सिर्फ इसका यूज़ कर सकते हैं एक पार्शली वायरलेस टाइप्स, बिकॉज आप कहीं बाहर इसको लेके तो आप इसको कैरी नहीं कर सकते, और इसके लिए भी आपको बैटरीज चाहिए या फिर आपको AC पावर बोल्ट चाहिए। तो वो सब मैं आपको बता दूँ कि इसको कैसे सेटअप करते हैं और आखिर कैसे ये एक पार्शली वायरलेस है। तो ये तो हो गया हमारी दूसरी चीज़। तीसरी चीज़ जो आपको मिलती है वो यहाँ पर है, ये आपका ये वायरलेस काम करने में आपको मदद करेगी। मैं आपको बता दूँ कि कैसे क्या काम करेगा। तो यहाँ पर एक आपको 3.5 mm का ऑडियो जैक वाला साइड मिलती है, फिर यहाँ पर आपको ऑडियो केबल्स लगाने की रेड और वाइट की यहाँ पर जगह आपको मिल जाती है। तो ये आपका तीसरा सामान था। और चौथा सामान जो मेरे को इसके साथ मिला है वो है 3.5 mm ऑडियो जैक। तो मेरे को ये मिला है। तो ये मेरे को करीब 4 चीज़ें मिली हैं यहाँ पर, 2 केबल्स और एक यहाँ पर आप कह सकते हैं एंटीना या टावर, और इसका एक ये हेडफोन। तो अब मैं आपको बता दूं कि आपको कैसे सेटअप करना है, आखिर कैसे आप इस हेडफोन से जो है गाने बजा सकते हैं। तो मैं आपको सबसे पहले बताता हूं कि आप एक नॉर्मल हेडफोन्स की तरह आप तो आपको अब बताता हूं कि आप एक नॉर्मल हेडफोन्स की तरह, एक नॉर्मल वायर्ड हेडफोन्स की तरह आप इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो हमको यहाँ पर एक 3.5 mm की बोथ साइड एक ऑडियो जैक यहाँ पर मिला था। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि आप नॉर्मली कैसे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ नीचे आपको ये मिल जाता है, एक जैक लगाने का एक पोर्ट मिल जाता है। यहाँ ये हेडफोन है तो यहाँ नीचे आपको एक पोर्ट मिलता है। उस पोर्ट में आपको यहाँ पर ये जैक का एक सिरा यहाँ पर आपको डाल देना है। तो यहाँ पर ये कुछ इस तरीके से ये जॉइन हो गया है। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से जॉइन हो जाएगा। देन फिर इसके बाद फिर जो इसकी दूसरी जो आपको साइड मिलेगी
तो इस जैक की आपको दूसरी जो साइड है ये आपको अपने फ़ोन में लगाना है। तो जैसे ही आप ये अपनी दूसरी साइड अपने फ़ोन में लगाते हैं तो यहाँ पर एक नॉर्मल वायर्ड हेडफोन की तरह ये वन साइड वायर्ड होगा। इस तरीके से यहाँ पर आपका जो है गाना बजना जो है वो शुरू हो जाएगा। वो गाना बजना आपका शुरू हो जाएगा जैसे ही आप इसको कनेक्ट करेंगे। तो एक तरीके से एक नॉर्मल वायर्ड हेडफोन है। तो ये इसका एक पहला यूज़ है कि आप इसको एक नॉर्मल वायर्ड हेडफोन की तरह यूज़ कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि आप इसको वायरलेस कैसे यूज़ कर सकते हैं। आप आखिर कैसे इस हेडफोन्स की मदद से आप वायरलेसली गाना बजा सकते हैं। पहले आपको बता दूँ, मैं इसको एक फुली वायरलेस हेडफोन नहीं मानता, एक पार्शली वायरलेस हेडफोन है। तो कैसे पार्शली वायरलेस हेडफोन काम करता है वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको सेटअप करना पड़ता है, ये एक जो टावर इसके साथ दिया गया है इंटेक्स का, ये आपको बस सेटअप करना पड़ता है। तो उसको सेटअप आपको कैसे करना है, आप पहले मैं बता दूं कि आप इस टावर के जो यहाँ पर एक जो पॉइंट्स दिए गए हैं इसके साथ में जो वायर आपको पहले से लगी हुई मिलती है, यहाँ पर आपको मिलता है एक रेड और वाइट, और यहाँ पर आपको जो दूसरी वायर है तो यहाँ पर भी आपको एक रेड और वाइट मिलता है। तो आपको इन दोनों को सबसे पहले तो ज्वाइन करना है, वाइट के साथ वाइट और रेड के साथ रेड। और फिर ये 3.5 mm वाली जो जैक है यहाँ पर आपको जो अपने फ़ोन से आप कनेक्ट कर दें, कंप्यूटर से कनेक्ट कर दें और बाकी चीज़ों से आप कनेक्ट कर सकते हैं। सो आप इस टावर की ये जो दो साइड्स हैं, या पहला आप इस वायर से कनेक्ट करेंगे रेड विथ रेड एंड वाइट विथ वाइट। और ये जो साइड है इसको आप अपनी टीवी में लगा दीजिए, फ़ोन में लगा दीजिए, लैपटॉप, डेस्कटॉप, जिसमें भी आपको लगाना है, ऑडियो प्लेयर, MP3 प्लेयर, आप उसमें ये साइड को लगा दीजिए। तो इससे ये आप इसको लगा दीजिए। तो उससे क्या होगा कि वो गाना जो है प्ले, और उस गाने को प्ले कर दीजिए। और फिर उसके बाद फिर आपको क्या करना है, तो कुछ इस तरीके से काम करेगा। मतलब आपको सबसे पहले तो वाइट टू वाइट और रेड टू रेड आपको कनेक्ट करना है, फिर इसको अपने जिससे भी आपको गाना बजाना है उस चीज़ से आपको ये इसको कनेक्ट कर देना है। सो अब बात है कि इसमें आपको यहाँ नीचे सेल डालने की जगह मिलती है। इसके बेस में आपको एक यहाँ पर मिल जाता है सेल डालने का। तो यहाँ पर पहले आपको प्लस माइनस डालना है, देन माइनस प्लस डाल के आप यहाँ पर आप नीचे सेल डाल सकते हैं। तभी आप वायरलेसली गाना सुन सकते हैं और इसको जो है वर्क करा सकते हैं। सो सबसे मेन चीज़ है कि आप सबसे पहले इसमें अपना सेल डाल दीजिए। और अगर आपके पास सेल नहीं है या फिर सेल ख़त्म हो रहे हैं जल्दी, तो एक काफ़ी अच्छी चीज़ आप ख़रीद सकते हैं। तो वो काफ़ी अच्छी चीज़ है ये जो मैंने ख़रीदी है अपने साथ, AC अडेप्टर। आप इस AC अडेप्टर को अपने लगा दीजिए इलेक्ट्रिसिटी पोर्ट में, एंड देन यहाँ पर इसके एंड में जो आपको ये मिलता है, तो आप इसको यहाँ पर आपको दिया गया है, यहाँ पर आपको लिखा हुआ है DC 5 वोल्ट्स। तो यहाँ पर आप इसको कुछ इस तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं, तो भी ये ऑन हो जाएगा। तो भी ये ऑन हो जाता है। तो कुछ इस तरीके से काम करता है। आप इसको AC अडेप्टर के की मदद से भी यूज़ कर सकते हैं, और आप नीचे सेल भी डाल सकते हैं। सो जैसे ही आप इसमें सेल डालेंगे तो फिर आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शंस मिल जाते हैं मॉनिटरिंग का। यहाँ पर आपको ऑफ का ऑप्शन मिलता है, वायरलेस ईयरफोन और ऑडियो जैक। सबसे पहले मैं बता दूँ कि आपको इस जो डायल है आपको इसको सबसे बीच में रखना है, जहाँ पर लिखा हुआ है वायरलेस ईयरफोन्स। और अगर आप अपने TV से कनेक्ट करें तो फिर आपको इसको मॉनिटर पे करना है। और ऑडियो चैट के लिए यहाँ पर एक माइक दिया गया है, यहाँ नीचे ये एक माइक दिया गया है। यहाँ पर आप यहाँ पर आप माइक लगा भी सकते हैं, और यहाँ पर एक माइक दिया भी गया है। मतलब यहाँ पर आपकी आवाज़ रिकॉर्ड हो सकती है, आप इससे कॉल्स भी ले सकते हैं और अपने वीडियो भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। और यहाँ पर आप एक सेकेंडरी माइक भी लगा सकते हैं। तो ये मेरे को टावर जो इसके साथ जो दिया है ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा। आप इसमें अपना ईयरफोन्स माफ़ कीजिए, आप इसमें अपना माइक कनेक्ट कर सकते हैं, सेकेंडरी माइक, उसमें एक माइक दिया भी गया है। तो इस तरीके से आपको सबसे पहले इसमें सेल डालना है, वाइट टू वाइट और रेड टू रेड कनेक्ट करना है, एंड देन इस वायर को आपको अपने फ़ोन जिससे आप कनेक्ट करना है उसको कनेक्ट कर देना और गाना प्ले करना है। तो ये आपका, और फिर इसको आप इस तरीके से कुछ सीधे रख दें, यहाँ पर आपकी लाइट जलेगी इसी जगह पर। तो जब यहाँ पर आप ये सेटअप हो चुका है। तो अब जब ये सेटअप हो चुका है तो फिर आपको दूसरा काम क्या करना है, आपको यहाँ पर जो आपका ईयरफोन्स हैं, तो इस ईयरफोन में आपको क्या करना है, आपको इस ईयरफोन में सबसे पहले यहाँ पर एक साइड में यहाँ पर दिया गया है एक रेड लाइट यहाँ पर दी गई है जो भी जल नहीं रही है। यहाँ पर आपको बटन मिल जाती है रीसेट की, स्कैन की और ऑन ऑफ की और वॉल्यूम की। तो ऑन ऑफ और वॉल्यूम की एक ही आपको बटन मिलती है। तो यहाँ पर आपको उसकी दूसरी साइड यहाँ पर आप यहाँ सेल डाल सकते हैं, जहाँ पर कुछ बना नहीं है। तो यहाँ पर जो है यहाँ पर सेल डालने का ऑप्शन यहाँ पर दिया है, जो माइनस प्लस सीधे आपके दो सेल यहाँ पर डलते हैं। ये पेंसिल सेल्स हैं जो आपको यूज़ करना है, AA बैटरी
1.5 वोल्ट्स के। यहाँ पर आप जब बैटरी लगा देंगे तो फिर यहाँ से आपको जो डायल है इसको आपको ऑन ऑफ में यहाँ पर ऑन जहाँ पर दिया गया है वहाँ पर मुझे ऑन में जब मैं इसको सरकाऊँगा तो यहाँ पर आपको एक रेड लाइट शुरू हो जाती है। बहुत सारे लोग को ये प्रॉब्लम होता है इस ईयरफोन के साथ कि उनने ईयरफोन मंगाया और उनका ईयरफोन जो है वो काम नहीं कर रहा है, वो एक कट कट आवाज़ आती है ऑन ऑफ की, बट मेरे वाले में वो आवाज़ नहीं आई। तो टेंशन नहीं लीजिए, अगर नहीं हो रहा है तो फिर मेरे में आवाज़ नहीं आती लेकिन ऑन ऑफ हो जाता है। तो देखिए आवाज़ आ नहीं रही है लेकिन ऑन ऑफ हो रहा है। तो अब जब मैं इसकी वॉल्यूम के अप वाली साइड जाऊँगा तो जो है आपका ऑन ऑफ हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर जब लाइट जलेगी तो फिर आपको यहाँ पर सबसे पहले रीसेट के बटन दबाना है एंड देन फिर आपको स्कैन की बटन दबाना है एंड देन वो अपने आप स्कैन कर लेगा जो वायरलेस रेस निकल रही होंगी इस टावर से, तो वो उसको कैच कर लेगा। और फिर फाइनली जो भी आपने गाना बजाया है, जो भी आपने इसके साथ जो आपने जैक जो आपने कनेक्ट किया है, तो जो भी आप गाना बजा रहे हैं वो गाना आपको वायरलेसली आप इसमें सुन सकते हैं। लेकिन ये बात है कि इसकी जो रेंज है वो काफ़ी कम है, तो आप वायरलेसली इसको काफ़ी कम रेंज तक आप यूज़ कर सकते हैं और बाहर तो आप ले नहीं जा सकते इस टावर को। तो इस तरीके से आपका ये काम करते हैं, एक पार्शली वायरलेस हेडफोन है। अब अगर आपको FM बजाना है तो आपको इसको आप सेटअप नहीं करेंगे। नॉर्मली आपने इसमें सेल डाले, आपने इसको ऑन किया और फिर ये स्कैन करते हैं कि सबसे पहले आपके जो टावर है इंटेक्स का ही जो इसके साथ मिला है, अगर वो चालू नहीं है तो फिर अपने आप FM चालू कर देता है। तो आप इसके साथ वायरलेसली FM आप कहीं पर भी सुन सकते हैं। ये एक गारंटी देता हूँ कि आप वायरलेसली FM कहीं पर भी सुन सकते हैं। बस ये है कि आपने जो गाना सुनना है तो अपने इसकी मदद से आप इसके काफ़ी मतलब 10 मीटर जितनी भी इसकी रेंज है उसमें ही आप सुन सकते हैं। मेनली अगर आपका घर बड़ा है तो भी आपको दिक्कत आ सकती है। सो ये चीज़ है, ये सब आपको मिलता है इस 5-in-1 Intex HP904 FM हेडफोन्स के साथ। सो ये है एक पार्शली वायरलेस हेडफोन 5-in-1। सो कैसा है ये? अब आखिर में कुछ इस तरीके से, मैं आपको इसकी साउंड तो सुना नहीं सकता लेकिन मैं इसको यूज़ कर चुका हूँ। सो मैं आपको बता दूं कि जो हेडफोन है इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। मतलब ये आपको इसकी रेट अगर मैं आपको बताऊं तो फिर ये आपको करीब 700 से 1000 रुपये के बीच में पड़ता है। ये आपको स्नैपडील में मिल जाएगा और अमेज़ॉन में भी आपको ये मिल जाएगा करीब 750 रुपये तक का। सो काफ़ी अच्छा लगा मेरे को हेडफोन, बिकॉज़ आप इसमें FM सुन सकते हैं और थोड़ा बहुत अगर आप अपने घर में चाहें तो अपने घर में कम से कम एक वायरलेस हेडफोन्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। और फिर एक नॉर्मल हेडफोन तो बन ही सकता है जो ऑडियो जैक इसके साथ मिला है उससे। तो हेडफोन काफ़ी अच्छा है, आवाज़ काफ़ी अच्छी है, यहाँ ऊपर पैडिंग दी गई है और कंफर्टेबल ऑन ईयर। लेकिन मैं ये चीज़ ज़रूर बता दूँगा आपको कि ये जो आपका जो हेडफोन है वो काफ़ी स्लिप होता है आपके हेड पर। तो आपको थोड़ा स्लिपरी है, थोड़ा ऐसा देखिए यहाँ पर पूरा हिल रहा है ये पूरी, मतलब थोड़ा सा अजीब सा है। लेकिन काफ़ी अच्छा हेडफोन मुझे लगा, आवाज़ काफ़ी अच्छी है, क्वालिटी मेरे को अच्छी लगी। हार्ड प्लास्टिक से बना हुआ है और अच्छे से, मतलब कोई ज़्यादा टूटने डाटने का मुझे डर नहीं लगता और काफ़ी अच्छा हेडफोन मुझे लगा। सो अगर आपको ये मंगाना है तो मेरे पूरी थम्स अप है, ज़रूर इसको मंगाइए इस हेडफोन्स को, काफ़ी अच्छे हेडफोन्स हैं। सो जस्ट गिव इट दिस वीडियो और थम्स अप अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, अगर आपको मेरे रिव्यू अच्छा लगा। तो अगर आपको कोई भी क्वेरीज हैं इस हेडफोन्स को यूज़ करने से लेकर या इस वीडियो को लेकर या आपके जो भी आपके रिव्यूज़ हैं मेरे वीडियो को लेकर, वो आप यहाँ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। एंड प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माई चैनल, बिकॉज मैंने अपना नाम एक बार और बता देता हूँ, मैंने अपना नाम चेंज किया है फ्रॉम मिस्टर टेकी टू टेकपाल। सो मुझे पूरा भरोसा है कि आप लोग अभी भी मुझे सपोर्ट करेंगे। सो थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए अपने सजेशंस एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माई चैनल। कीप वॉचिंग टेकपाल।